हाय फ्रेंड, आशा करते हैं आप सब ठीक है। आपके सारे बाल भी बहुत अच्छे। आज मैं आप लोगों को मेरा ये केज के सेपरेट केज में क्या प्रोग्रेस चल रही है वही दिखाऊंगा। अभी तो ठंड के वक्त कितना हर लोग तो जानते हैं कि गर्मी में फिंच अच्छा ब्रीड करते हैं, लेकिन ठंड में भी कैसा ब्रीड करता है, कैसा प्रोग्रेस आया है मेरे पास इस ठंड में, वही आपको दिखाना है। चलिए एक एक करके मैं सबको चेक कराऊँगा आपको कि क्या प्रोग्रेस है। ठीक है, वीडियो थोड़ा लॉन्ग होने वाली है, पूरा देखना, पूरा प्रोग्रेस देखनी हो तो पूरा देखना। तो चलिए यहाँ से शुरुआत करते हैं और उस तरफ जाके ख़त्म करेंगे। तो यहाँ पर देखते हैं पहले केस में क्या है। तो मादी अंदर, नर और मादी दोनों ही अंदर है और 6 अंडा दिख रहा है हमें। और अभी दूसरे केस में देखते हैं क्या है। ये खाली है, अभी इसमें कुछ नहीं है। इस मेल फीमेल के पास अभी कुछ नहीं है। ये देखते हैं इसके पास क्या है। अभी वो 4 अंडे दिए, ठीक है। और फीमेल अंडे पर बैठे हुआ था, अभी बाहर आया तो 4 अंडा दिया अंदर, ठीक है। अभी इस वाले केस में देखते हैं, इसमें भी 1-2 अंडा है शायद। इस बॉक्स में 3 अंडा है, ठीक है। और यहाँ पर एक व्हाइट का पेयर है, व्हाइट जेब्रा फिंच का। यहाँ पर भी 4 अंडे हैं, देख सकते हैं। और चलिए इसमें क्या है देखते हैं। यहाँ पर एक वाइट फिंच का मेल और जेब्रा फिंच का फीमेल दिया हुआ है। इसके अंदर भी 3 अंडे हैं। और उसके नीचे दिखाऊंगा आपको कि यहाँ पर 3 बच्चे हैं। बच्चे पूरा बाहर आ गया, देख सकते हैं। वाइट का पेयर है, वाइट मेल फीमेल है और 3 जेब्रा का बच्चा निकाला। देख लीजिए पीछे बैठा है 3 बच्चे। और उसके बाद देखते यहाँ पर क्या, ये बॉक्स शायद खाली है, इसमें कुछ नहीं है, मैंने चेक किया था। और ये तो बंगाली का पेयर है, ये फॉस्टर पेयर है मेरा। ये जेब्रा फिंच का बच्चा निकालता है। अभी तो कुछ नहीं है, खाली है। और उसके नीचे देखते हो क्या है। यहाँ पर भी जेब्रा फिंच का पेयर है, क्या प्रोग्रेस है देखते हैं। एक बच्चा निकाला, ये बंगाली फिंच का बच्चा है एक। यहाँ पर भी एक बंगाली फिंच का पेयर है, देख सकते हैं। मेल ऊपर, एक ऊपर बैठा हुआ है और एक केस के अंदर है। चलिए इसको अंदर जाके देखते हैं। शायद कुछ अंडे था, मैंने देखा था। बच्चे निकाला है या नहीं देखते हैं। शायद 3 बच्चे या 4, सही से पता नहीं चल रहा, लेकिन बच्चे हैं अंदर, ठीक है। यहाँ पर भी कुछ बंगाली फिंच है। 4-5 अंडा दिया था, लेकिन वो अंडा मैंने बाहर निकाल दिया, क्योंकि मैं इसके पास भी बंगाली जेब्रा फिंच का अंडा डालने वाला हूँ, ठीक है। चलिए ये वाला 12 पोर्शन का केस तो ख़त्म हो गया। अभी देखते हैं इस 12 पोर्शन में क्या है, ठीक है। तो यहाँ से शुरुआत करते हैं। ये तो पेयर दिखाया था जिसको ठंड लग गई थी, बच्चा बाहर फेंक दिया था। मैंने वो मटकी निकाल के बॉक्स लगाया, देखते हैं C2 बॉक्स नंबर है, ठीक है। और यहाँ पर भी देखते हैं क्या प्रोग्रेस है। मेल तो अंडे पर बैठा हुआ है शायद, बाहर आ गया। 4 अंडा है। और यहाँ पर भी एक और मटकी लगाया है। ये भी ठंडा हो रही है, लेकिन बच्चे को कुछ नहीं कर रहा है, इसलिए मैंने रखा है। मेरे पास ज़्यादा बॉक्स नहीं है, अभी बॉक्स बनाना पड़ेगा। इसके अंदर 2 अंडा है,
ये 4 अंडा था, अभी 2 कहाँ गया मुझे पता नहीं। अभी 2 दिख रहा है अंडा। ठीक है, ये जेब्रा का फीमेल है और वाइट का मेल है। और चलिए यहाँ पर भी अंडे पर है मादी, देखते हैं। 4 अंडा है, एक अंडा शायद खराब हो गया, सामने का जो अंडा है वो शायद खराब हो गया, लेकिन 4 अंडा है। चलिए इसमें देखते हैं। इस वाले का बच्चा मैंने कुछ दिन पहले ही अलग किया था, शायद 1-2 अंडा दिया है। हाँ, 1 अंडा दिया है, अंदर 1 अंडा है। और इस वाले में भी शायद अंडा है, चलिए दिखाते हैं। अंडा दिया तो मादी अंदर बैठा था। ये रेड पाइट का मादी है। ठीक है, देख सकते हैं आप, पहले अच्छे से देख रहे, रेड पाइट का मादी है। रेड पाइट का एक नर भी है मेरे पास, कहाँ पर है वो? दोनों मैंने लाया था मेल फीमेल, लेकिन वो पेयर नहीं बना रहा था, इसलिए मैंने अलग कर दिया। ठीक है, अभी तो इस केज में देखते हैं। इस केज में रेड पाइट का मेल दिया हुआ है। अच्छे से देख ले, अंदर है रेड पाइट का मेल। और सी भी ना क्या बोलते हैं इसको, मुझे नहीं पता सही से इस म्यूटेशन को, लेकिन अच्छी तरह से देख ले आप, देख सकते हैं। उसका जो शरीर का फिदर है पीछे की साइड, वो थोड़ा रेड टाइप का है, इसलिए इसको अलग म्यूटेशन बोलते हैं। ये भी 6 अंडा दिया। ठीक है, और फिर एक बार मैं मेल फीमेल को, यह जो मेल है और यहाँ पर जो रेड पाइट का फीमेल है, इसको मैं दोबारा से एक बार पेयर करके देखूँगा क्या रिजल्ट मिलता है। पहले तो पेयर नहीं बनाया। अभी इस वाले में क्या प्रोग्रेस है दिखते हैं, देख सकते हैं। नीचे एक बच्चा बाहर आ गया और ऊपर एक बच्चा है, पीछे बैठा हुआ है एक बच्चे ऊपर। ठीक है, तो चलिए अंदर भी 1-2 बच्चे दिख रहे हैं, दिखते हैं अंदर क्या है। यहाँ पर एक बच्चा है और अंदर दोनों है और बाहर एक, टोटल 4 पीस बच्चा है इसके अंदर। चलिए इसमें देखते हैं क्या प्रोग्रेस है। इसके अंदर 3 अंडा है। इसमें भी कुछ अंडा है, देख सकते हैं। मादी अंदर बैठा हुआ है। ठीक है, तो ये दरवाज़ा थोड़ा खोलना मुश्किल है। ये देख सकते हैं गैप बहुत छोटा है इसका, मेरा हाथ सही से नहीं घुसेगा, इसलिए मैं नहीं दिखा सकता इसके अंदर क्या चल रहा है। लेकिन इसमें 4-5 अंडा है। और यहाँ पर भी दिखा दूँ आपको, यहाँ पर भी 5 अंडा दिया हुआ है। ठीक है, और आखिरी बच्चा हुआ ये केज में एक बच्चा था शायद, तो देखिए एक बच्चा बाहर आ गया और उसके नेस्ट में भी एक अंडा है शायद, मुझे सही से नहीं पता, लेकिन एक बच्चा बाहर आ गया। कुछ भी ज़्यादा कुछ प्रोग्रेस नहीं है। तो यही है कि अब लोग अब समझ रहे हैं कि मैं क्यों बोलता हूँ हर बार कि आप केज बनाओ। कॉलोनी में इतना ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं होता। तो यहाँ पर जो मेरा 12 पार्टीशन का केज, 24 पार्टीशन का केज है, इसमें से 1-2 को छोड़ के सब में अंडे बच्चे हैं। मैंने दिखाया, आप लोग पूरा वीडियो देखेंगे तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। मैंने 24 केस है, 24 केस मैंने पूरा प्रोग्रेस दिखाया। आप लोग देखेंगे तो पता चलेगा कि सब में कुछ प्रोग्रेस हुई है। और चलिए लॉन्ग टेल का भी दिखा दूँ, लॉन्ग टेल भी इस केज में ही है। ये लॉन्ग टेल ने एक अंडा दिया था, लेकिन वो खुद खा लिया और दोबारा से अंडा नहीं दिया। नेस्ट बॉक्स भी खाली है, देख सकते हैं। और नेस्टिंग तो अच्छी तरह से किए, कुछ प्रोग्रेस नहीं आया अभी। तो मेल फीमेल बैठा हुआ है। ठीक है, और वीडियो को अच्छा लगे तो एक लाइक दे देना, और चैनल में नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। और मेरे पास कुछ बार से सेल करने के लिए आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। ठीक है, मैं सेल करूँगा।